फूड प्रोसेसर में से जोर की आवाज आना। प्रॉब्लम, फूड प्रोसेसर यूज करते वक्त उसमें से जोर की आवाज सुनाई देती है। घबराएं नहीं, ये नॉर्मल है। फूड प्रोसेसर में 750 वॉट की दमदार मोटर लगाई गई है। जब आप मिक्सर यूज करते हैं, इस दमदार मोटर के कारण आपको तेज आवाज सुनाई देती है। आप जैसे चॉपिंग कर रहे थे वैसे ही जारी रख सकते हैं। हैप्पी चॉपिंग। Innovation and you, Philips.